हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। स्ट्रेंजर पीवीटी 501 ये ओरिजिनल एम्पलीफायर है। इसका साउंड अच्छा नहीं हो रहा है, इसको रिपेयरिंग करेंगे, दिखाएंगे आप लोगों को, देखते रहिए। मैं इसको पावर ऑन कर रहा हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से कनेक्शन किया, इसका कनेक्शन सही कनेक्शन कहाँ पर है आप लोगों को दिखाएंगे, ठीक है। ये कनेक्शन एक यहाँ पर नहीं होना चाहिए, देखते रहिए क्या क्या खराबी है, मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को। देखिए सब मैंने इस पर कनेक्शन जोड़ दिया और इनपुट जैक भी कनेक्शन कर दिया। अब देखिए वॉल्यूम दे रहा है। बेस कम हो रहा है और साउंड ज़्यादा नहीं हो रहा है, ठीक है। यही इसका प्रॉब्लम है। देखते हैं, इसको खोल लेते हैं, खोल के देखते हैं इसका क्या क्या खराबी है। इस बोर्ड को मैंने खोल लिया, ठीक है। यहाँ पर तीनों बेस, मिड, ट्रिपल B100 के होगा और ये वॉल्यूम में होगा A10 के, ठीक है। और इसका प्रेशर भी बहुत कम हो रहा है, बेस नहीं हो रहा है। ये ट्रांजिस्टर है, ये ट्रांजिस्टर बैठाएंगे। BC 548 ट्रांजिस्टर है, ये वाला चार्ज चेंज करेंगे। ऐसा प्रॉब्लम आपका सामने आ जाए तो आप ट्रांजिस्टर चेंज कर दीजिए। और जो वॉल्यूम स्विच है वो यहाँ पर B10 के मत बैठाइए, ठीक है। यहाँ पर A10 के ही बैठाएंगे आप, क्योंकि A10 के में ज़्यादा वॉल्यूम देने से तब जाके साउंड वॉल्यूम ज़्यादा होगा। अगर B10 के यूज़ करेंगे, यहाँ पर B10 के बैठाएंगे तो B10 के में पहले से ही साउंड आ जाएगा और A10 के में थोड़े घुमाने से उसके बाद साउंड होगा, ठीक है। आप यहाँ पर A10 के बैठाएंगे। और ये वाला जो वायर है, ये वाला वायर यहाँ पर नहीं होगा। इसका साथ इसका अंदर देखिए, जो बॉडी कनेक्शन किया, जो बॉडी कनेक्शन है यहाँ से ही चला जाएगा। ये जो बॉडी कनेक्शन है यहाँ से ही ये वॉल्यूम में आ जाएगा। इसको यहाँ से खोल देंगे, यहाँ से खोल देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। जो ट्रांजिस्टर है चेंज करके आप लोगों को देखते रहिए। फ्रेंड यहाँ पर सब ट्रांजिस्टर बैठा दिया, 1 2 3 4 चेंज कर दिया। फ्रेंड्स ये मशीन हो गया, ठीक है। पहले पीछा नहीं हो रहा था, आपने देखा पहले इतना आ रहा था लेवल व्यू, अब ये इतना रेंज में चला गया, ठीक है। अगर आप भी ऐसा प्रॉब्लम हो, आपका मशीन में ऐसा प्रॉब्लम है, अगर रिपेयर कर रहे हैं आप या आपका ऐसा मशीन में प्रॉब्लम आ जाए
तो टेनिस्टर चेंज कर दीजिए, काम बन जाएगा। ठीक है, मैंने आप लोगों से शेयर किया, मैं इसको बैठा के फिर दिखा रहा हूँ आप लोगों को। ठीक है, वो टेनिस्टर ही खराब ही था, मैंने जो बोला वो टेनिस्टर ही खराब है। एकदम ओरिजिनल एम्पलीफायर है, पीवीटी 501। और जब भी आप बोर्ड को बैठाएंगे तो यहाँ का जो सब जो पीसीबी का कॉन्टैक्ट है यहाँ पर टच नहीं होना चाहिए। ठीक है, आप इसको हो सके तो डिस्चार्ज कर लीजिए, कोई 200 वाट का बल्ब से डिस्चार्ज कर लीजिए। डिस्चार्ज हो जाए उसके बाद आप इस बोर्ड को बैठा दीजिए। ठीक है, नहीं तो ध्यान से वेरी केयरफुली आप इसको अंदर फिट कीजिएगा। ठीक है, मैं इसको फिट करके दिखा रहा हूँ आप लोगों को। फ्रेंड्स, अब तो देखा ये मशीन में साउंड पहले नहीं बन रहा था, अब बन गया। ठीक है, ये टेनिस्टर का प्रॉब्लम था, टेनिस्टर पूरा एकदम दिख रहा है आप लोग। इसका जो पिन में जंग लग गया, डिस्कनेक्ट हो गया था, डिस्कनेक्ट हो गया। ठीक है, एकदम टेनिस्टर पूरा खराब हो गया, ये वाला डिस्कनेक्ट हो गया, इसलिए साउंड प्रेशर नहीं हो रहा था, बेस का प्रॉब्लम था। आपका सामने पे ऐसा प्रॉब्लम आ जाए तो आप पहले टेनिस्टर चेक कीजिए, उसके बाद रेजिस्टेंस। मैंने थोड़ा कोशिश किया आप लोगों को दिखाने के लिए। ठीक है, बहुत ही बढ़िया मशीन है। फिर मिलते हैं दूसरे कोई वीडियो में मशीन के बारे में। आज के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।